नमस्कार मोर प्रिय दर्शक बंधु। आज ये अनुपम स्टार माध्यम मु गोटे आपण मानक कहानी शुणा जाऊँगी। जे कहानीटी मो द्वारा लिखित। कहानीटीर ना हूँ अनुभव अनुभूति। कहानीटी तो मुझे आपण मानक संपूर्ण शुणी पारिनी, तेबे कहानीटीर मुख्यांश मुझे आपण मानक शुणेबी। जदि आपण मानक कहानीटी भल लगे तेबे आपण ये कमेंट्स रे जनइले मु आपन को एपिसोड पे शुणेबी। तेबे कहानीटी कौन ना आमे समस्ते जानीचे जाति धर्म वर्ण निर्विशेष रे आमे समस्ते एक, आमे समस्ते भारतीय। किंतु एबे भी यही समाज रे बहुत धर्म को नहीं बद चली। ए कहानीटी गोटे एमिति छोट पिलार कहानी जहाँ जो छोट छुआटार माँ मृत्यु पर ता मार सबको मुक्ति मिलूनी। गोटे रास्ता उपरे गोटे स्त्री लोकर मृत शरीर पड़ी ता पाखरे तांकर 9-10 वर्षर पिलेटिए बसी से विकल ही चित्कार करुची, मो माँ को मुक्ति दिया। पिलाटीर माँ प्रकृति रे कौन ना मुस्लिम ना हिंदू। जेतबले एपटे पिलाटी बसी पाखे ता बापा जी भी पिलाटीर बापा न होइकी भी ताको पितृत्वर परिचय देइचंती। हिंदू भाई मैंने से कहते ना ना आमे आम बोहू को केबे भी समाधि होबाकू दबुनी, जगन्नाथ रागिबे। आउ एपटे मुस्लिम भाई मैंने कहते नाई आमे आम बोहू को केबे भी बोहूर केबे सबदा होबाकू दबुनी, कारण आमर आल्ला रागिबे। एमिति भितरे मूर्त शरीर पिलाटीर मार सब संस्कार हो पारुनी, किंतु से छोट मध्य बुझुची जे तेबे कौन जगन्नाथ आल्ला आसले मो मार मुक्ति हो पार, मो माँ को मुक्ति दि जापर। से बापा को कहूँ बाबा आपन जातु जगन्नाथ और आल्ला को डाकी आणतु, से मैंने आसिले मो मार जहाँ भी कहे ता कर। बापा से कहते अरे बाबा मु तो जगन्नाथ आउ आल्ला को देखिनी, आ मु कौन करी केमी क्या डाकबी। आते बापा अतिशय दुखे कहते ए मोर हिंदू भाई, ए मोर मुस्लिम भाई, तुम्हें समस्ते जाओ, मुझे पर्यंत ए मोर धर्मपत्नी जी कि धर्मपत्नी न होइकी से धर्मपत्नी परिचय देइचंदी। आ काहेकि देइचंदी कौन पे देइचंदी ये तो ये कहानी रे लुचिकी रही। से कहते आपण मैंने जातु, घड़घड़ी वर्षा तो प्रबल आसलानी, आपण मैंने जातु आउ आपण जगन्नाथ आल्ला को डाकी आणतु। से पर्यंत मु आपन कथा दूची मोर धर्मपत्नी को मु सेमती जगिकी रही। पिलाटीर झर झर रुहारे जमी वर्षा कांदुची, घड़घड़ी कांदुची, किंतु पिलाटीर माँ को मुक्ति मिलूनी। से सेमिति बसी आज भी धर्म कांदुची, आज भी जाति कांदुची, समाज रे ए भलिया प्रतिफलित होउची। तेबे आपण मानकु जदि कहानीटी भल लगी आपण मैंने जदि कहानीटी को कौन यूट्यूब चैनल आपण मैंने जदि चाहती कहानी को पिक्चराइज करने, तेबे दयाकोरी मते मो नंबर रे नंबर कहले मुझे कहानी जोगेदेवी। आउ जदि किए गीत आकार चाहती तेबे मु गीत आकार में जोगेदेवी। आउ जदि कहीं न चाहती तेबे मु मोर अनुपम स्टार रे आपण मानकु मो हृदयर कथा पहुँचेबी। प्रकृति रे से पिलाटीर मार कौन है ताकू कौन मुक्ति मिले ना, आउ कौन जगन्नाथ आल्ला आसिले एमिति रे नहीं कहानीटी आपण मानकु मोर हृदयर अनुरोध, आपण मैंने कहानी मर्म बुझे, निज निज भितर बद करवानी। मुस्लिम भाई हिंदू भाई दरकार, हिंदू भाई भी मुस्लिम भाई दरकार, उभय परिपूरक, आम समस्ते परिपूरक। तेबे से पर्यंत मुझे विदाय नौची। ईश्वर चाहिए पुणी आपण मान सहित देखा। नमस्कार।